السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة في النار يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم اشتكت النار إلى ربها فقالت ربي أكل بعضي بعضا فأذن لها بنفسين نفس في الشتاء ونفس في الصيف انتہائی قابل صد احترام سامعین گرامی اگر اپنے ماحول میں اس کائنات کے اندر اگر ہم نظر دوڑائیں تو ہمارے اطراف و اکناف میں اللہ رب العزت کی تخلیق کے بے شمار مظاہر نظر آتے ہیں انہی مظاہر میں سے موسموں کا اختلاف بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کا عظیم مظہر ہے جیسے رب العزت نے انسانی مزاج انسانی طبیعتیں رنگ و نسل اور خاندان اور قبیلے میں اختلاف رکھا ہے ٹھیک اسی طرح اللہ رب العزت نے سال کے موسموں کے اندر بھی تنوع اور تغیر پایا جاتا ہے عمومی طور پہ اہل زمین سال بھر میں چار موسم گرمی سردی بہار اور خزاں ان سے مستفید ہوتے ہیں تو جیسے ہی موسم تبدیل ہوتے ہیں اس موسم کے متعلقہ احکام و مسائل جو ہیں وہ بھی تبدیل ہو جاتے ہیں اور بہت سارے نئے مسائل کا سامنا بھی انسان کو کرنا پڑتا ہے تو اسی مناسبت سے ہی
चूंकि आप जानते हैं कि मौसम सरमा का आगाज है, तो इसी मुनासबत से मौसम सरमा के आदाब, उसके अहकाम व मसाइल के हवाले से जितनी अल्लाह ताला ने तौफीक बख्शी, कुछ गुजारिशात सीखने और सिखाने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें हक सच बयान करने की, उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। किसी भी चीज के वजूद के अंदर अगर देखा जाए तो उसके वजूद के पीछे उसकी खिलकत का सबब जो है वो पिनहा होता है। अगर उसका बगौर जायजा लें तो पता चलता है कि इस चीज को क्यों पैदा किया गया। तो ये मौसमों की जो तब्दीली है, बिलखसूस मौसम गर्मा, मौसम सरमा, इसका भी एक मकसद है, एक खास सबब के तहत इनके अंदर तब्दीली पैदा होती है। और उस सबब को बयान करते हुए बुखारी और मुस्लिम के अंदर रिवायत मौजूद है, सही बुखारी में 3260 नंबर, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतलाया है, इश्तकत النار الى ربها, जहन्नम ने अल्लाह रब्बुल इज्जत के सामने शिकायत पेश की और जहन्नम कहने लगी कि रब्बी अकल बादी बादन, मेरे अंदर आग की हरारत की तपश और शिद्दत इतनी ज्यादा हो गई है कि अब मेरे ही बाज हिस्से ने मेरे ही बाज दूसरे हिस्से को खाना शुरू कर दिया। فَأَذِنَ لَهَا بِنَفْسَيْنِ, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहन्नम को दो सांस लेने की इजाजत अता फरमा दी। नफ्सुन फिस शिताई व नफ्सुन फिस सैफ, एक सांस वो गर्मी में लेती है और एक सांस वो सर्दी में लेती है। فَأَشَدُّ مَا تَجِدُونَ مِنَ الْحَرِّ وَأَشَدُّ مَا تَجِدُونَ مِنَ الزَّمْهَرِيرِ, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो तुम गर्मी की शिद्दत महसूस करते हो और जो तुम सर्दी की शिद्दत महसूस करते हो, ये उस जहन्नम के दो सांस लेने की वजह से ही ये तब्दीली पैदा होती है। तो हम ये समझ सकते हैं कि जहन्नम जब गोया के बाहर को सांस लेती है तो वो आग जो उसके अंदर है उसकी हरारत और तपश के आसार ये आते हैं कि गर्मी का मौसम आ जाता है और फिर उसके अंदर भी मजीद इजाफा होता चला जाता है। जब वो जहन्नम अंदर को सांस लेती है तो वो गर्मी की जो हरारत और शिद्दत है वो मांद पड़ जाती है और सर्दी में इजाफा होने लगता है। तो ये मौसमों की तब्दीली का सबब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है। सर्दी का मौसम बड़े लोग पसंद भी करते हैं और अगर हम अहादीस का मुताला करें तो मौसम सरमा की बड़ी अहमियत और बड़ी फजीलत भी बयान की गई है। जनाब अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं सुनन कुबरा लिल बहकी में 8456 नंबर यह रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अश्शिताउ रबीउल मुमिन, मौसम सरमा मोमिन आदमी के लिए नेकियां कमाने का मौसम बहार है। कसुरा नहारुहु फसामा व ताल लैलुहु फकामा, मौसम सरमा के जो दिन हैं ये बड़े छोटे होते हैं और इसमें मोमिन आदमी नफली रोजे बासानी रख सकता है और मौसम सरमा की जो रातें हैं वो बड़ी लंबी होती हैं। इंसान रात को अच्छी तरह नींद पूरी करके रात के पिछले पहर उठ के नमाज़े तहज्जुद भी बासानी पढ़ सकता है। तो गोया के मामूली सी मुशक्कत से इंसान बहुत ज्यादा अपने उखरवी एतबार से मुस्तफीद हो सकता है।
جناب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کیا کرتے تھے کہ الشتاء غنیمت العابدین، موسم سرما یہ عبادت گزاروں کے لیے غنیمت کا موسم ہے. اور جناب عبید بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کیا کرتے تھے، کہتے ہیں کہ یقال اذا جاء الشتاء یا اہل القرآن طال الليل لصلاتكم. صحابہ کرام کے دور میں جب سردی کی آمد ہوتی تو آپس میں باتیں یہ ہوتی کہ اے اہل قرآن، سردی کا موسم آ گیا ہے اور اس کی راتیں جو ہے وہ لمبی ہیں، تاکہ تم ان راتوں میں اللہ کے حضور مزید عبادت کر سکو. وَقَصُرَ النَّهَارُ لِصَيَامِكُمْ فَاغْتَنِمُوا، اور اس موسم سرما کے جو دن ہیں انتہائی مختصر ہیں، چھوٹے دن ہیں، اور ان کے اندر تم نفلی روزوں کا اہتمام کرو اور اس سے زیادہ غنیمت حاصل کرو. ستم کی بات یہ ہے کہ ہمیں موسم سرما کی مناسبت سے اپنے لباس کا بڑا اہتمام کرنا ہوتا ہے. ہمیں یہ یاد رہتا ہے کہ سردی کی آمد ہے، تو ہم نے اس میں کون کون سے پکوان جو ہے وہ کھانے ہیں، کن سے مستفید ہونا ہے. لیکن ہماری توجہ جو ہے وہ اپنے اخروی معاملات کی طرف نہیں جاتی. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم دنیا کو ہی ترجیح دیتے ہیں اور اپنی آخرت کو ہم تقریباً بلائے بیٹھے ہیں. اللہ تعالی ہمیں اپنی آخرت کے بارے میں بھی فکر مند ہونے کی توفیق عطا فرمائے. تو پیارے بھائیو، سردی کے موسم میں مومن آدمی کے لیے جب وہ نماز کی تیاری کے لیے وضو کرتا ہے تو اس وضو کرنے کی بھی شریعت نے بڑی اس کی قدر کی کہ ایک آدمی اللہ کے لیے ٹھٹھرتا ہے، سردی برداشت کرتا ہے، پانی سے وضو کرتا ہے، تو رب تعالیٰ نے اپنے بندے کی بڑی قدردانی کی ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ الا ادلکم علی ما یمحو اللہ بہ الخطایا ویرفع بہ الدرجات، کیا میں تمہیں ایسے اعمال کے بارے میں نہ بتلاؤں جن کے کرنے سے انسان کی خطائیں اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں اور جنت میں درجات بلند کر دیے جاتے ہیں. صحابہ نے کہا کہ کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ضرور بتلائیے تاکہ ہم ان اعمال پہ دوام اختیار کریں، ان کو کثرت سے اپنی زندگی میں لے آئیں، تاکہ رب تعالیٰ ہمارے گناہوں کی بخشش کا سامان کر دے اور جنت میں اللہ تعالیٰ ہمارے محلات اور درجات میں بلندیاں فرما دے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اسباغ الوضوء علی المکارہ، طبیعت ناپسند کرتی ہے کہ سردی کے موسم میں پانی کو چھوا جائے، طبیعت پسند نہیں کرتی کہ سردی کے موسم میں بار بار جو ہے وہ وضو کیا جائے، سارے اپنے گرم جو چادریں جرسیاں کپڑے ہیں وہ ان کو سائیڈ پہ رکھا جائے اور پھر باوضو ہو کے نماز پڑھی جائے. تو فرمایا کہ ناپسندیدگی کی حالت میں نہ چاہتے ہوئے بھی اللہ کے حکم کو مقدم جانتے ہوئے جب ایک آدمی وضو کرتا ہے، اللہ رب العزت اپنے بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. وَكَثْرَةُ الْخُطَاءِ إِلَى الْمَسَاجِدِ، دوسرا عمل یہ ہے کہ کثرت سے پیدل چل کے مساجد کی طرف جانا، نماز کا اہتمام کے لیے جانا، انسان کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. وانتظار الصلاة بعد الصلاة، تیسرا عمل، ایک آدمی سردی کے موسم میں باوضو ہو کے پیدل چل کے مسجد میں آ گیا، دو سعادتیں وہ حاصل کر چکا ہے، اب اگر نماز ہونے میں کچھ وقت باقی ہے اور اس کو صف میں بیٹھ کے انتظار کرنا پڑتا ہے. وانتظار الصلاة بعد الصلاة، نماز کے بعد اگلی نماز کا انتظار کرنا،
या उसी नमाज के लिए बैठ के इंतजार करते रहना इंसान के गुनाहों के कफारे का सबब है और जन्नत में दरजात की बुलंदी का बड़ा अहम तरीन जरिया है। सख्त सर्दी का मौसम हो, तबीयत पसंद नहीं करती, यह इंसान मरीज है, बीमार आदमी, शरीयत ने यह रुख्सत दी है, अगर मर्ज में इजाफा होने का खदशा है या पानी के इस्तेमाल से जान जाने का अंदेशा है, चाहे वो वुजू का मामला हो, चाहे वो फर्जी गुसल के साथ ताल्लुक रखता हो, शरीयत ये कहती है कि ऐसे मामलात में ना वुजू करो ना गुसल करो, तुम तयम्मुम कर लिया करो। जनाब अमर बिन आस रजी अल्लाह ताला ने बयान करते हैं, हमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा ज़ातु सलासिल के लिए रवाना किया। जब हम उस जगह पे पहुंचे तो हमें जाके एहसास हुआ कि यहां तो शदीद सर्दी का मौसम है, सर्दी की शिद्दत के बावजूद हालते नींद में बदख्वाबी की वजह से मैं मुहतलिम हो गया, मुझे एहतलाम हो गया और मुझ पर गुसल करना जो है वो फर्ज करार दिया गया। अब एक तो मैं हालते सफर में हूं और आबादी से बाहर हूं, जंगलात में डेरे हैं और सख्त सर्दी का मौसम है और आसमान की खुली छत तले पड़ा हुआ रात भर का ठंडा पानी है, और आप ये यकीन कर सकते हैं कि जो आदमी जिहाद करने के लिए गया है, सारा दिन जिसने जिहाद करना है, मुमकिन है कि लड़ाई करते करते जिस्म के कुछ हिस्सों पे जख्म भी आ चुके हों। अब सुबह उठ के नमाज पढ़नी भी है और लश्कर के अमीर हैं, नमाज पढ़ानी भी है। सिहाबी बयान करते हैं कि मैंने, हालांकि मैं तंदुरुस्त था, लेकिन मुझे ये अंदाजा था कि अगर इतनी सर्दी की शिद्दत में मैंने गुसल कर लिया तो हो सकता है कि मेरी जान चली जाए, लिहाजा मैंने तयम्मुम किया और वैसे ही सिहाबियों को, अपने लश्कर के साथियों को नमाज पढ़ा दी। जब लश्कर वापस आया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आके सारा माजरा बयान किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि या अमर सल्लैत असहाबक व अंत जुनुब, ए अमर बिन आस, आपने हालते जनाबत में ही अपने साथियों को नमाज पढ़ा दी। अर्ज करने लगे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये सारे वजूहात थी जो अभी मैंने आपको बतलाई, तो इन लम्हात में मुझे अल्लाह ताला का वो फरमान याद आ गया, वला तक्तुलु अनफुसकुम इन्नल्लाह कान बिकुम रहीम, अपने आप को हलाकत में ना डालो, तुम्हारा रब तुम्हारे साथ बड़ा ही रहमत करने वाला है, बड़ा प्यार करने वाला है। सहाबी बयान करते हैं कि फज़ाही का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम वलम यकुल शैया, जब ये बात सुनी तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुरा दिए और सहाबी को मना करने के बारे में कुछ भी आपने इरशाद नहीं फरमाया। तो इससे दो चीजें पता चलती हैं, एक तो ये है कि अगर पानी ना मिले तो इंसान तयम्मुम कर सकता है, और दूसरा यह है कि अगर इंसान सेहतमंद भी है लेकिन ऐसी सूरत हाल से दो चार है कि अगर मैंने गुसल कर लिया तो मेरी मर्ज में इजाफा हो जाएगा या जान जाने का अंदेशा है, तो इन लम्हात में इंसान तयम्मुम भी कर सकता है। लेकिन आजकल ये चीजें महाल हैं, घरों में गैस की सहूलत मौजूद है, गैस पर चलने वाले गीजर की अल्लाह ताला ने नेमत से नवाजा है, और बिजली पर चलने वाले गीजर मौजूद हैं। गीजर नहीं है तो फिर भी कम से कम चूल्हे पे पानी रख के गर्म किया जा सकता है, मोटर चला के ताजा पानी हासिल किया जा सकता है। तो आज के दौर में कोई शख्स ये बहाना नहीं बना सकता कि मुझे जो है वो जान जाने का अंदेशा है। हाँ, अगर कोई ऐसे लम्हात में है, ऐसे हालात में है कि अगर वो सख्त ठंडा पानी इस्तेमाल करे उसकी जान जाने का अंदेशा है,
तो फिर वो सियाबी के समल्प को हुज्जत बना सकता है। पांचवा मामला पगड़ी और जराबों पर मसा करने के बारे में। आप जानते हैं कि सर्दी की जब शिद्दत होती है, सर पे पगड़ी बांधी हो या जुराबे पहनी हो, बार बार उनको उतारना, बार बार पहनना एक मशक्कत है। तो शरीयत इस्लामिया ने अपने बंदों के लिए इस मशक्कत का भी हल रखा है। जनाबे सोबान बयान करते हैं, सुन नबी दाऊद के अंदर 146 नंबर रिवायत है, बाथा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम सरियतन फअसाबहुमुल बर्द। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम ने एक लश्कर रवाना किया और सफर के दौरान उनको सर्दी ने घेर लिया। फलम्मा कदीमु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम, जब वो लश्कर वापस आया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सफर में पेश आने वाली मुश्किलात के बारे में आगाह किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको हुक्म दिया, अयमसहु अलल असाइब वत्तसाखीन, फरमाया कि आइंदा जब सर्दी का मामला ऐसे पेश आ जाए और वुजू करने के अंदर दुश्वारी महसूस होती हो, तो वुजू करने के साथ साथ अपने पगड़ियों के ऊपर और पाओ में, पाओ को गर्म करने वाली जो चीजें हैं, वो जुराबे हो या मोजे हो, आपने फरमाया कि उनको उनके ऊपर मसा कर लिया करो, ये अल्लाह ताला की तरफ से तुम्हारे लिए रुख्सत अता की गई है। आज भी अगर कोई शख्स हालते जंग में हो और उसने ऐसे बूट पहने हुए जिनके तस्मे हैं, बार बार खोलना, बार बार बंद करना, ये भी एक मुशक्कत है। शरीयत इस्लामिया ने इसका भी हल बयान किया है। सुनन इब्ने माजा के अंदर 560 नंबर रिवायत है, जनाब अबू मूसा अशअरी बयान करते हैं, अन्ना रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम तवक्का, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम ने वुजू किया, व मसह अलल जौरबैनी वन नअलैन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलि वसल्लम ने अपनी जुराबों पे और अपने बूटों पे, जूती पे मसा भी किया। जैसे जुराबों और मोजों पे मसा करना मशरू है, जायज है, ऐसे ही अपनी जूती पे मसा करना भी जायज है। और छठे नंबर पे ये बात भी जहन नशीन कर लीजिए कि कुछ सर्दी के जो मसाइल हैं वो नमाज के साथ ताल्लुक भी रखते हैं। सर्दी के अंदर अमूमन लोग रुमाल इस्तेमाल करते हैं, बड़ी बड़ी चादरें ऊपर डाल लेते हैं, बचना चाहिए, लेकिन वो रुमाल हो, मफरल हो या चादर हो, नमाज पढ़ते हुए अपने मुंह के ऊपर कपड़ा कर लेना, मुंह को डांप लेना, ये दुरुस्त नहीं है। नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन युगत्तिय अर्रजुल फाहु फिस सलाह, सुन्नत इब्ने माजा में 966 नंबर रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ते हुए अपने मुंह को डांपने से मना फरमाया है। और नमाज के अंदर बुक्कल मार लेना, इतना बड़ा कपड़ा अपने ऊपर पहन लेना या इतनी बड़ी चादर अपने ऊपर ओढ़ लेना कि इंसान को रफुल यदैन करते हुए, हाथ बांधते हुए, रुकू में जाते हुए दुश्वारी का सामना करना पड़े, हाथ अच्छी तरह खोल ना सके, ऐसा कपड़ा, ऐसी हालत बनाने से भी आपने मना किया है। सहाबी बयान करते हैं, जनाब अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन इस्तेमाल सम्मा, सही बुखारी में 367 नंबर रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालते नमाज में बुक्कल मारने से मना किया है। और अब्दुल्लाह बिन उमर बयान करते हैं, इज़ा काना लिअहदिकुम सौबान, जब तुम में से किसी आदमी के पास ऊपर और नीचे बांधने के लिए दो कपड़े मौजूद हों, फलयुसल्ली फीहिमा, उनमें वो बआसानी नमाज अदा कर ले, फइन लम यकुन इल्ला थौबुन वाहिद, और अगर सहाबा के दौर की बात है, आजकल तो ये मुमकिन ही नहीं है, फरमाया कि अगर किसी के पास दो कपड़े ना हो, सिर्फ एक ही कपड़ा मौजूद हो, उसको चाहिए कि उसको अपना इजार के तौर पे, तहबंद के तौर पे नीचे वाले हिस्से को कवर कर ले, ऊपर वाले हिस्से को खुला छोड़ दे, फलियत्तज़िर भी, उसके साथ अपना तहबंद बांध ले,
वला यश्तमिल इस्तेमाल अल यहूद, उस एक कपड़े को यहूदियों की तरह अपने जिस्म पे अच्छी तरह लपेट ना ले कि ऐसा कपड़ा लपेटने के बाद इंसान को अपने हाथ बाहें निकालने में दुश्वारी का सामना करना पड़े। सर्दी के अंदर अमूमन लोग दस्ताने भी पहनते हैं, तो दस्ताने पहनकर नमाज पढ़ना भी जायज है। इसमें उलमा के दो मौकफ हैं। बाज उलमा का यह ख्याल है कि दस्ताने पहनकर नमाज नहीं पढ़नी चाहिए, और वो ये दलील बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे हुक्म दिया गया है कि सात अज़ा पे सजदा करो, उनमें दो पांव हैं, दो घुटने हैं, दो हाथ हैं और पेशानी और नाक, ये सात अज़ा पे सजदा करने का हुक्म दिया गया है। हम भी इसी बात के कायल हैं कि सात अज़ा पे ही सजदा करना चाहिए, लेकिन जुराबों का मसा साबित है, नमाज की हालत में जुराबे मोजे पहनना साबित है। इंसान ने लिबास पहनना है तो शलवार भी पहननी है, शलवार घुटनों के ऊपर आ जाती है, जुराबे और मोजे जो हैं वो पांव को डांप लेते हैं, तो अगर घुटनों को डांपने से नमाज हो सकती है, जुराबे और मोजे पहनने से नमाज हो सकती है, तो फिर दस्ताने पहनकर नमाज भी पढ़ी जा सकती है। इसमें इंशाल्लाह कोई कबाहत नहीं है। नमाज के मुतालिका जो चौथा मामला है, सर्दी के हवाले से इंसान को ये रुमाल अपने ऊपर ले ले या चादर अपने ऊपर ले ले, या जैसा रुमाल मैंने ले रखा है इस तरह की कोई चीज ली है और उनके दोनों किनारों को अपने सामने लटका लेना। सर पे रुमाल है या कंधों पे डाला गया है, और उस रुमाल के या कपड़े के दोनों पल्लू दोनों किनारे अपने सामने नीचे की तरफ लटका लेना। इससे भी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। जनाब अबू हुरैरा बयान करते हैं, जामे तिर्मिजी में 378 नंबर रिवायत है, नहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अनिस सदल फिस सला, इस कैफियत को सदल कहा जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज में सदल की कैफियत बनाने से मना फरमाया है। और पांचवें नंबर पे प्यारे भाइयों, सर्दियों की हालत में, सर्दियों में नमाज की हालत में अगर सर पे पगड़ी पहनी हुई है, पगड़ी बांधी हुई है, या गर्म टोपी सर पे रखी हुई है, बाज़ साथियों का ये ख्याल है कि ये कपड़ा, ये टोपी, ये पगड़ी सजदे में जाते हुए पेशानी नंगी होनी चाहिए, तो ये एक जाती ख्याल है, कोई शरीयत से ये बात साबित शुदा नहीं है। मुसन्नफ इब्ने अबी शैबा के अंदर रिवायत मौजूद है, जनाबी अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, ان النبي صلى الله عليه واله وسلم صلى في ثوب واحد يتقي بفضوله حر الارض وبردها। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ते और जो भी कपड़ा आपने अपने सर पे रखा होता, रुमाल होता या पगड़ी होती या अमामा जिसे कहा जाता है, उसका जो एक फजूल जायद पल्लू या कपड़ा लटक रहा होता सर्दी की शिद्दत से बचने के लिए या गर्मी की तपश से बचने के लिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में जाते हुए उस पल्लू को अपने सामने रख लिया करते थे और उस कपड़े के ऊपर आप सजदा फरमाया करते थे। तो इससे भी पता चलता है कि अगर टोपी या पगड़ी पेशानी पे आ जाती है, बेहतर है कि सर से थोड़ा ऊपर कर ली जाए, लेकिन अगर किसी ऐसी खुली जगह पे है जहां पे सर को हवा लगने का अंदेशा है, सर दर्द होने का अंदेशा है, तो उसी हालत में भी इंशाअल्लाह नमाज पढ़ी जा सकती है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें इन शरी मसाइल को समझने की और इनके मुताबिक अमल करने की तौफीक अता फरमाए।